ऊटी टॉय ट्रेन यात्रा नीलगिरी माउंटेन रेलवे एक अनोखा अनुभव है जो आपको नीलगिरी पहाड़ियों की अद्भुत सुंदरता से रूबरू कराती है। यह ट्रेन यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त है और दक्षिण भारत की सबसे प्रसिद्ध पर्यटन गतिविधियों में से एक है। मुख्य जानकारी: एक मार्ग और दूरी। शुरुआत बिंदु मेट्टुपालयम, अंत बिंदु ऊटी उधगमंडलम। दूरी लगभग 46 किलोमीटर। समय लगभग 5 घंटे। स्टेशन और स्टॉप: प्रमुख स्टेशन कुनूर, केटी, लवडेल। यात्रा के दौरान घने जंगल, चाय बागान और झरनों के दृश्य मिलते हैं। 3 ट्रेन की विशेषताएं: पुरानी भाप और डीजल इंजनों का उपयोग, नैरो गेज रेलवे लाइन, जिग जैग मोड़ और सुरंगें। टिकट दरें: मेट्टुपालयम से ऊटी उधगमंडलम प्रथम श्रेणी 545 रुपये, द्वितीय श्रेणी 270 रुपये। मेट्टुपालयम से कुनूर प्रथम श्रेणी 445 रुपये, द्वितीय श्रेणी 190 रुपये। ऊटी से कुनूर प्रथम श्रेणी 320 रुपये, द्वितीय श्रेणी 140 रुपये। समय सारणी: मेट्टुपालयम से ऊटी सुबह 7:10 बजे रवाना, दोपहर 12 बजे पहुंचती है। ऊटी से मेट्टुपालयम दोपहर 2 बजे रवाना, शाम 5:35 बजे पहुंचती है। ऊटी से कुनूर सुबह और शाम को कई ट्रेनें चलती है। कुनूर से ऊटी सुबह और दोपहर के समय।